सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप लोग बढ़िया हो गए यार। सो रिसेंटली हमने अपनी गाड़ी में डी पिलर वाली लाइट लगाई थी। ये वाली वीडियो आपने देख रखी होगी, ऊपर आई बटन पे लिंक होगा, आपका वीडियो ज़रूर देखना। काफ़ी अच्छा रिस्पांस आया था इस डी पिलर वाली लाइट का। सो आज ना अपन अब सोच रहे हैं अपनी गाड़ी का ना म्यूज़िक अपग्रेड करवाने की। तो उससे पहले एक रिस्पॉन्स हम ना अपने स्टॉक स्टीरियो जो है लगा हुआ है म्यूज़िक सिस्टम, उसका एक बार रिस्पॉन्स चेक कर रहे हैं कि अपना जो म्यूज़िक सिस्टम में स्पीकर्स लगे हैं, 4 स्पीकर जो देती है महिंद्रा स्कॉर्पियो में आते लग के, उसका क्या रिस्पॉन्स है। ऑल्दो इसमें ना टोटल 6 स्पीकर लगाने की जगह है, 2 डिग्गी में नीचे 2 ऊपर। तो चलिए इस वीडियो में आज आपको हम बताएंगे और सुनाएंगे कि अपने महिंद्रा स्कॉर्पियो स्टॉक S11, S9 और S7 में जो स्पीकर आते हैं ना, उनकी क्या क्वालिटी होती है। ऑल्दो ये स्पीकर ज़्यादा अच्छे नहीं होते, तब भी आपको हम इसका एक मैक्सिमम आउटपुट सुनवाएंगे कि कैसा आता है। तो वीडियो में बने रहिएगा। एक बार अपना म्यूज़िक प्ले करते हैं और इसका रिस्पॉन्स आपको चेकआउट करवाते हैं। अपना NCS सॉन्ग लग चुका है। अभी जो है म्यूजिक ना वो एक सिंपल लेवल पर सेट है, तो उसका लेवल जो देखा मोन्टू एक बार फुल वॉल्यूम कर दे, इधर से भी कर सकता है। अरे यार ये गेट का बहुत दिक्कत है, तिरछी गाड़ी खड़ी है ना अपनी। ये देखो सो फ्रेंड्स, जो अभी आपने इसका आउटपुट सुना ना, ये मतलब कि जो गाना था इसका भी थोड़ा सा फ़र्क पड़ सकता है। अब एक बार अपन आपको हम दूसरा गाना सुनवाते हैं कि उसका कैसा रिस्पांस आता है। और बॉलीवुड वाला गाना हम आपको सुना नहीं सकते क्योंकि यार कॉपीराइट का भी दिक्कत आ जाता है। तो चलिए एक दूसरा गाना सुनाते हैं अपन। हर यूट्यूबर ये गाना जरूर सुनाता है। No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
फ्रेंड्स कुछ इस तरीके का रिस्पांस आता है अपनी क्या बोलते हैं स्टॉक स्पीकरों का। महिंद्रा स्कॉर्पियो के जो वो वेरिएंट्स में आते हैं 4 स्पीकर का आउटपुट ठीक ठाक है, मतलब पर एक समय के बाद ना इसकी आवाज़ फटने लगती है। सो अभी हमें भी वही वाली दिक्कत महसूस होने लगी है। तो हमने भी प्लानिंग करी कि अपने स्पीकर्स के बाद चेंज करवाएंगे और दूसरे ब्रांड्स के डलवा के देखते हैं कैसा आता है। सो आई होप आप लोगों को ना वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि आप लोगों को बस एक नॉलेज के लिए था कि इसके स्पीकर का क्या रिस्पॉन्स आता है। तकरीबन 3 साल हो चुके अपनी गाड़ी को उसके बाद। सो वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। हमारे चैनल को क्या करें मोन्टू? सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें। बिल्कुल, तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और भाई यूपी में बहुत तेज़ पड़ रही है गर्मी। तो सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।